दोस्तों अगर आपके यहाँ कोई मिस्त्री काम करने आया है और आपको ये पता लगाना है कि मिस्त्री काबिल है, एक्सपीरियंस वाला है, पुराना है या नहीं है, तो बस आप एक चीज़ चेक कर लेना दोस्तों। अगर वो मिस्त्री पुराना होगा और अच्छा होगा तो वो क्या करेगा, ये जो चुनाई देख रहे हो ना आप लोग, वो चुनाई के जो जॉइंट हैं वो अल्टरनेट लेकर चलेगा। अल्टरनेट का मतलब क्या होता है, अगर ये वाला जॉइंट यहाँ पे आ गया तो दूसरा जॉइंट ये वाला इसकी सीध में नहीं आएगा, एक